गुरकृपाल सिंह यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले दिनों में कुछ कोरोना नाम का वायरस जो कि पूरे देश तो क्या पूरी दुनिया में फैला हुआ है, इसलिए कोई भी मंडियां सारी बंद हो चुकी हैं और डेयरी फार्म के वीडियोस बनाना भी इस समय रिस्की है, क्योंकि कोई भी सेल परचेज करना, ट्रांसपोर्टेशन करना इस समय मना है। और इस समय जो भी कुछ दर्शकों के डाउट हैं उसको मैं क्लियर करना चाहूँगा। आज का पहला क्वेश्चन है गुरप्रीत जी का, आप उनकी वॉइस सुनिए। सत श्री अकाल खालसा जी, की हाल चाल सर। मेरा नाम है गुरप्रीत तो मैं थोड़े जेडे यूट्यूब ते वीडियोस देखता रहना अक्सर, तो मैं सोचा चलो अज कुछ मैं क्वेश्चन पुट करा। मेरे क्वेश्चन रिगार्डिंग है जी HF की जी गऊँ है उन्होंने बारे कि जी 40 लीटर प्लस दुध दे रही हैगी, उन्होंने फीड बारे जानकारी मैं चाहता जी थोड़े को कि फीड का कितना खर्चा आ रहा है, किन्ने किलो फीड देनी चाहिए, की रेट पैंदी है जी वो, तो हरा चारा किन्ना एक दिन च ते तूड़ी किन्नी एक दिन च, जे आप साइलेज नहीं देंगे तो ठीक रहूगा या साइलेज देना जरूरी ही है, जे ज़रूरी है फिर इंक्लूडिंग साइलेज की रेट पैंदा हैगा, की खर्चा पैंदा हैगा। क्योंकि मेरे एरिया च दुध विक रहा है जी इस वेले 40+ 45 तक चले जाता है, तो इस बारे जो कुछ तुम मैं नॉलेज दे सको तो मैं बड़ा धन्यवादी होवांगा जी थोड़ा। ओके सर, थैंक यू वेरी मच। ये गुरप्रीत जी का क्वेश्चन ये है कि 40 लीटर वाली जो गाय है उसका डाइट का कितना खर्चा आता है, प्लस इनको साइलेज देना ज़रूरी है या साइलेज के बिना गुजारा किया जा सकता है। देखिए, जो 40 लीटर वाली गाय है इसको साइलेज देना ज़रूरी है। 40 लीटर वाली गाय बिना साइलेज के नहीं चल सकती। इसके लिए लगभग साइलेज इसको चाहिए 30 किलो पर डे, और एक साल के अंदर 365 दिन के अंदर लगभग ये 10,950 किलो, लगभग 11 टन के करीब हो जाता है। और साइलेज का जो रेट है ये जो अपने घर में पिट में तैयार करते हैं ये लगभग 3 रुपये किलो पड़ता है। अगर आप पैकिंग किया हुआ साइलेज ख़रीदते हैं तो ये लगभग 6 रुपये किलो पड़ता है। तो ये 11 टन साइलेज जो कि एक साल के अंदर एक HF गाय के लिए चाहिए, और इसकी कीमत लगभग पड़ जाती है 3 रुपये किलो। अगर माना जाए तो 33,000 रुपये, इसको राउंड फिगर में हम 35,000 रुपये मान लेते हैं। अब इसके बाद में सेकंड इसकी मेन डाइट में आता है गेहूं का भूसा, जो कि लगभग 2 किलो रोज़ का चाहिए। तो ये पूरे एक साल के अंदर लगभग 730 किलो के करीब होता है। तो इसको हम 8 कुंटल मान लेते हैं। तो 8 कुंटल के हिसाब से इसकी रेट चलती है लगभग 4 रुपये किलो से लेके 9 या 10 रुपये किलो तक भी कभी कभी चली जाती है। तो एवरेज इसको 6 रुपये किलो माना जा सकता है। तो 8 कुंटल के लगभग 8 6 के 48, लगभग 4,800 रुपये राउंड फिगर में इसको हम 5,000 रुपये मान सकते हैं। इसके बाद में आ जाती है बात इसकी मेन, इसकी डाइट जो है कैटल फीड के ऊपर। इस समय जो कैटल फीड है वो खुद तैयार करते हैं अच्छी क्वालिटी का, तो लगभग 30 रुपये किलो पड़ रहा है। और ये कितना चाहिए, जो 40 लीटर गाय दूध देती है इसके लिए शुरू के 7 महीने का एक एवरेज निकाली गई है 10 किलो पर डे, तो ये लगभग 2100 किलो हो गया। उसके बाद के जो 3 महीने आएंगे 90 दिन, ये 7 किलो पर डे, और ये लगभग हो जाता है 630 किलो। इसके बाद में आते हैं 65 दिन जो ड्राई माने जाते हैं। तो 65 दिन के अंदर 5 किलो पर डे के हिसाब से हम इसको 325 किलो के लगभग हो जाता है। तो पूरे साल की डाइट के अंदर ये 3055 किलो, लगभग 3000 किलो कैटल फीड की ज़रूरत है। अब इसकी साल की टोटल कास्टिंग में आते हैं कि एक गाय का टोटल खर्च कितना होता है। तो टोटल खर्च के अंदर हमने काउंट किया है 11 साइलेज, जो कि लगभग 33,000 रुपये, इसको राउंड फिगर में हम 35,000 रुपये मानते हैं। 35,000 रुपये प्लस 5,000 रुपये का ड्राई पाउडर गेहूँ का भूसा, और 30 कुंटल फीड जो कि लगभग इस समय 30 रुपये किलो पड़ रही है।
तो 1 साल का इसका खर्चा आ जाता है 90,000 रुपये। अब इसके अंदर एक खर्च और आता है लेबर का, जो सारे साल के अंदर लेबर को हम मानते हैं लगभग 10,000 रुपये। और एक खर्च फिर ये आएगा लाइट प्लस जो इनको मिनरल वगैरह देने पड़ते हैं, और मेडिकल खर्च है जो AI वगैरह करानी है, तो इसको साल का हम मानते हैं लगभग 10,000 रुपये। तो ये टोटल खर्चा हो जाता है गाय का लगभग 1,65,000 रुपये। और इस गाय का टोटल दूध जो है पूरे साल का 305 दिन के अंदर जो दूध देने का मिल्किंग टाइम है, उसके अंदर ये दूध लगभग देगी 10,000 किलो। और आप इसको 10,000 ना मान के 9,000 मान लीजिए, तो 9,000 अगर मानते हैं 40 रुपये किलो के हिसाब से ये 3,60,000 रुपये का सेल होता है। और इस गाय ने खाया लगभग, इसका टोटल खर्च आता है हमारा लेबर, मेडिकल और सारी चीज़ें मिला करके 1,60,000 या 65,000 रुपये। तो लगभग 2 लाख रुपया साल की गाय बचत देती है। एक गाय की लगभग बचत आ जाती है 2 लाख रुपये। अगर आप 50 गाय का एक यूनिट तैयार करते हैं तो आपकी बचत जो है लगभग 1 करोड़ रुपये पे हाथ लगा लेती है। तो 1 करोड़ रुपया कमाने का ये एक फार्मूला है। एक साल में 1 करोड़ रुपये कमाने का ये फार्मूला यही है कि 50 गाय 40 लीटर दूध देती, शुरुआत में देती है, तो वो उसकी एवरेज जो है साल की 10,000 लीटर हो जाती है। तो गुरप्रीत जी, आपको ये टोटल एस्टीमेट मिल गया है? हेलो सर, मैं पहले आपको नमस्ते करता हूँ और मैं त्रिपुरा से हूँ सर। मैं छोटा किसान हूँ, बंगाली आदमी हूँ। मेरा नाम जयंतो दास है, त्रिपुरा धर्मनगर में हूँ सर। हम लोग कहाँ जाए, पंजाब में कहाँ जाए गाय वाजिब दाम में मिलेगा। और मंडी में हम देखा है, बड़ा बड़ा फार्म में देखा है, वो लोग 50,000, 60,000, 80,000 बोलता है। तो कृपया हमको सूचित करना, और हिंदी थोड़ा कम आने का होने से आप बुरा मत मानना सर। हम कॉल करेंगे, और कोरोना वायरस के लिए हम लोग थोड़ा देर बाद आएंगे, तो कृपया आप ऐसे वीडियो मेरे जैसे वॉइस करके देना, कहाँ जाए और क्या करें, कैसे गाय लेके आए, आप थोड़ा बता देना। नमस्ते। देखिए, ये एक हमारे दर्शक हैं जो गाय खरीदना चाहते हैं और ये पूछ रहे हैं कि गाय कहाँ से खरीदी जाए, मंडी में जाएं या किसी डेयरी में जाएं। देखिए, इस समय कोरोना वायरस पूरे वर्ल्ड में चल रहा है। फ़िलहाल इस प्रोग्राम को जब तक सरकारी परमिशन वगैरह आने जाने की नहीं मिलती है, तो इस बात को भी फ़िलहाल पेंडिंग में डालें। बाकी जैसे ही मंडियां स्टार्ट होती हैं तो आप पंजाब के अंदर किसी भी मंडी से या किसी भी डेयरी फार्म से गाय खरीद सकते हैं। यहाँ पर 15 लीटर से लेके 40-45 लीटर तक की गाय अवेलेबल होती है, जिसकी के कीमत है वो 25-30 हज़ार से स्टार्ट होती लगभग 1.5 से 2 लाख रुपए तक भी चली जाती है। जैसे ही मंडियां स्टार्ट होगी तो हम आने वाले वीडियोस के अंदर आपको सूचित करेंगे कि मंडियां स्टार्ट हो चुकी हैं, तो आप मंडी से ख़रीदें या किसी डेयरी फार्म से ख़रीदें, ये आपकी अपनी चॉइस पे डिपेंड करेगा। मैं दर्शकों से कहना चाहूँगा कि और भी कोई क्वेश्चन अगर आपके दिमाग में आ रहा है, कोई भी डाउट है, तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट करें और अपना वॉइस मैसेज मेरे व्हाट्सएप पे भेजें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9013284749 901-328-4749। इस नंबर पे आप वॉइस मैसेज भेजें तो मैं आपको आने वाले वीडियोस के अंदर जल्दी से जल्दी उनके जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। थैंक यू। अगर आपको वीडियो मेरा पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। पास लगा हुआ घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। थैंक यू।